दोस्तों क्या आपके फ़ोन में अगर आपका जो फ़ोन में कोई भी साउंड आपका ना के बराबर आ रहा है, यानी साउंड नहीं आ रहा है, कोई भी फ़ोन कर रहा है चाहे कॉल कर रहा है, तो आपको सुनाई नहीं दे रहा है, तो दोस्तों आज के वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूँ कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर पाएंगे, क्या करना है, क्या प्रोसेस, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको मैं 2-3 तरीका बताऊंगा। इसके लिए दोस्तों आप अपना मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लीजिएगा। मोबाइल की सेटिंग इस तरीके से ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद से दोस्तों आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरीके से सेटिंग देखने को मिलेगा। जैसा कि दोस्तों देख पा रहे हैं, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे इस तरीके से दोस्तों देखेंगे कि इस तरीके से आपका कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो अगर आपको जो जैसे कि मान लीजिए कि मेरे फ़ोन में तो ये सारे सेटिंग ओके हैं, ठीक है, लेकिन अगर आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से ये सब सेटिंग है, इस तरीके से बंद है, जैसे कि या फिर इस तरीके से बंद है, तो दोस्तों आपको कुछ करना नहीं है। बस इस तरीके से आपको इस तरीके से फुल कर लेना है। यहाँ से इस तरीके से रिंगटोन को फुल कर लेना है। जैसे फुल करेंगे उसके बाद से यहाँ से इस तरीके से सारे सेटिंग को आपको इस तरीके से फुल कर लेना है। जब फुल कर लेंगे तो दोस्तों आपका होगा क्या कि जैसे कभी कभी होता है कि आपका जो गलती से यहाँ से पावर बटन को वॉल्यूम बटन को दबाने से इस तरीके से आपका ये जो वॉल्यूम बटन है आपका कम हो जाता है। इसके वजह से ये होता है। तो आप इस तरीके से इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका फुल हो जाएगा। फुल होने की वजह से होगा क्या कि आपका जो यहाँ से आपका सारा जो वॉल्यूम वगैरह जो अगर एकदम मिनिमम थे, जीरो पे थे, तो वो आपका फुल 100% हो जाएगा। अब ये एक सेटिंग हो गया। दूसरा सेटिंग ये हो सकता है दोस्तों, अगर आपका मोबाइल में जैसे कि अगर साइलेंट मोड ऑन है, जैसे कि यहाँ पे एक एक सेटिंग यहाँ से भी होता है, डायरेक्ट यहाँ से भी कर सकते हैं। दूसरा सेटिंग आपको यहाँ से इस तरीके से होता है कि कभी इस तरीके से साइलेंट मोड में होता है, जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं साइलेंट मोड ऑन। तो यहाँ से दोस्तों जैसे साइलेंट मोड ऑन होगा तो यहाँ से ये बटन आपका इस तरीके से चालू रहेगा। तो आपको कुछ करना नहीं है, इस तरीके से यहाँ से बंद कर देना है। जैसे बंद करेंगे तो यहाँ से साइलेंट मोड ऑफ हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों जब साइलेंट मोड ऑफ हो जाता है तो अब यहाँ से दोस्तों जैसे कोई भी व्यक्ति अगर आपको कॉल करेगा तो आपको अपना जो रिंगटोन है बजना सुनाई देगा, उसका साउंड सुनाई देगा। अब दोस्तों तीसरा आप सेटिंग ये होता है कि जैसे मान लीजिए कि आपको ये जो सारे सेटिंग है, वाइब्रेट फॉर कार, वाइब्रेट इन साइलेंट मोड, आपको इसको इनेबल कर देना है। अगर इसे डिसेबल होगा तो आपको इस तरीके से इनेबल कर लेना और इसको भी आपको इनेबल कर लेना है। और तीसरा सेटिंग आपका ये है कि यहाँ पे जैसे डू नॉट डिस्टर्ब पे अगर आपका यहाँ से इस तरीके से क्लिक किए हुए हैं और यहाँ से दोस्तों देखेंगे कि आपका डू नॉट डिस्टर्ब का जो बटन है इस तरीके से अगर ऑन रहेगा, तो जैसे कि डू नॉट डिस्टर्ब ऑन रहेगा तो कोई भी व्यक्ति कॉल करेगा तो आपको कुछ सुनाई नहीं देगा और आपके मोबाइल की स्क्रीन पर इस तरीके से चांद का जो ऑप्शन देखने को मिलेगा। और इसकी वजह से होगा क्या कि आपको जो कोई कॉल करेगा तो लेकिन ना तो आपका मोबाइल वाइब्रेट करेगा और ना ही आपको जो है कोई रिंगटोन या साउंड आपको सुनाई देगा। इसको करना क्या है कि आपको देख चेक कर लेना है कि क्या ये आपका जो डू नॉट डिस्टर्ब ऑन तो नहीं है। अगर डीएनडी ऑन है तो आपको इस पर क्लिक करके इसको इस तरीके से बंद कर देना है, साउंड डीएनडी ऑफ कर देना है। अब इसके बाद से दोस्तों आपको यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद से दोस्तों आपका सारा सेटिंग यहाँ से ओके ओके हो चुका है। अब यहाँ से बैक कर दीजिएगा। अब इसके बाद से दोस्तों आपको क्या करना है कि मोबाइल को पावर बटन इस तरीके से दबा करके आपको यहाँ से इस तरीके से मोबाइल को रिबूट कर लेना है। जैसे रिबूट करेंगे अब इसके बाद से दोस्तों आपका सारा सेटिंग ओके हो जाएगा। और उसके बाद से दोस्तों अब इसके बाद से जब आप यूज़ करेंगे तो दोस्तों आपका डेफिनेटली 100% आपका जो साउंड का प्रॉब्लम जो है फिक्स हो चुका होगा और आपको 100% आपको साउंड सुनाई देगा। तो दोस्तों बस वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी पसंद आई इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।